الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين خاصم الجبارين مدرك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المؤيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعداء مجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرغبية والجود التاقبية والنقابة الناقبية والحيبة الأسكرية لا قائم بلا حق اللهم صل على محمد سب ساتھ مل کے امام زمانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها لهم أعين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون فقد قال امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام اللهم صل علی محمد و بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن عرف فاطمۃ حق معرفتها فمن ادرک لیلۃ القدر فانما سمیت فاطمۃ لانک خلق فتم عن معرفتها حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری عزیز ماں بہنیں سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت 179 نمبر کی آیت کو میں نے سنام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے پروردگار عالم سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ اکثریت جنات اور انسان کی جن کے لیے ہم نے جہنم کی آگ کو پیدا کیا ہے یہ وہ لوگ ہیں لہم قلوب لا یفقہون بہا ہم نے ان کو دل دیے لیکن وہ سمجھتے نہیں ہیں لہم عین لا یبصرون بہا ہم نے ان کو آنکھیں دی ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں ہیں لہم آذان لا یسمعون بہا ہم نے ان کو کان دیے ہیں وہ سنتے نہیں ہیں اولئک کالانعام قرآن کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی طرح سے ہیں بل ہم اضل بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے اولئک ہم الغافلون یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں میری عزیز ماں بہنیں کچھ لوگ ظاہراً تو زندہ ہے لیکن چلتی پھرتی ایک لاش کی طرح سے ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل مر چکے ہیں
और जब दिल मर जाते हैं तो यकीनन ये इंसान खुदा से बहुत दूर हो जाता है। इसीलिए मुर्दा दिलों को कैसे पहचाना जाए, कौन से दिल मुर्दा हो जाया करते हैं। रिसालत माब ये कहते हैं कि दिल को मुर्दा बनाने वाली 10 वजूहात है, 10 रीजन है, 10 असबाब है, 10 इल्लत है। वो कौन कौन सी वजह है जिससे इंसान का दिल मर जाया करता है? अल्लाह के रसूल कहते सबसे पहली वजह, तुमने अल्लाह की मारिफत तो हासिल की लेकिन अल्लाह की इताअत नहीं की, लिहाजा तुम्हारे दिल मर गए। दूसरी वजह दिलों को मुर्दा बनाने वाली, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुमने कुरान की तिलावत तो की लेकिन कुरान की बातों पर तुमने अमल नहीं किया। जब इंसान कुरान की बातों पर अमल न करे तो उसका दिल मर जाया करता है। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तीसरी वजह तुम्हारे दिलों को मुर्दा बनाने वाली, तुमने रसूल अल्लाह से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन आले रसूल से, रसूल की औलाद से तुमने दुश्मनी रखी, लिहाजा तुम्हारे दिल मर गए। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि चौथी वजह, चौथा सबब या चौथा रीजन दिलों को मुर्दा बनाने वाला, रिसालत माब कहते हैं कि तुमने शैतान से दुश्मनी का दावा तो किया लेकिन आमदन शैतान के रास्ते पर चले, जानबूझ के तुम शैतान के रास्ते पर चले। ऐसा नहीं था कि तुम्हें नहीं पता था यह शैतान का रास्ता है। और फिर इसके बाद अल्लाह के रसूल कहते हैं कि पांचवी वजह या पांचवा रीजन या पांचवी इल्लत दिलों को मुर्दा बनाने वाली, तुमने जन्नत से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन अपने आप को जन्नत के रास्ते पर नहीं चलाया। तुमने उस रास्ते पर अपने आप को नहीं चलाया जो रास्ता तुम्हें जन्नत की तरफ लेके जाए। और छठी वजह, तुमने जहन्नम से डरने का दावा तो किया, तुमने ये तो कहा कि हम जहन्नम की आग से डरते हैं, हम जहन्नम से डरते हैं, लेकिन तुमने अपनी जात को, अपने जिस्म को खुद जहन्नम की आग में डाला, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। मेरी अजीज माँ बहने, आज हमारी गुफ्तगु सातवें मरहले में दाखिल होने जा रही है, लिहाजा दिल को मुर्दा बनाने वाली सातवीं वजह, सातवां सबब या सातवीं इल्लत या सातवां रीजन, रिसालत माँ भी ये कहते हैं कि सातवीं वजह तुम्हारे दिलों को मुर्दा बनाने वाली ये है कि तुमने अपने हाथों से मुर्दों को दफन तो कर दिया लेकिन तुमने इससे इबरत नहीं ली। यानी कि जब इंसान इबरत न ले तो उसका दिल मर जाता है। इसीलिए नहजुल बलागा में मौलाए कायनात कहते हैं कि दुनिया में इबरतें तो बहुत ज्यादा है लेकिन लेने वाले बहुत कम है। इबरत अगर इंसान लेना चाहे तो जिंदगी में कितनी ज्यादा इबरतें मौजूद है। और इसीलिए अल्लाह के रसूल कहते हैं कि मुर्दों को तुमने अपने हाथों से दफनाया, यही तो मुर्दे थे ना जो जिंदगी गुजारा करते थे, इस दुनियावी जिंदगी के लिए कितनी जद्दोजहद करते थे, कितनी कोशिश करते थे, कितनी मशक्कत करते थे, लेकिन एक वक्त आया जब जाने का वक्त आया तो कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत, आज ये चले गए तो कल तुम्हें भी इस दुनिया को छोड़ के जाना है। तो ये जाने वालों से तुमने कोई इबरत नहीं ली। बड़े बड़े बादशाह अमीरुल मोमिनीन नहजुल बलागा में यही कहते, मकान तो वही है लेकिन मकीन बदल चुके हैं, ये मकीन कहाँ चले गए? मौला कहते ये अपने असल घरों की तरफ पलट गए, इनका हकीकी घर जो है वो कब्र है जहाँ पर इन्हें पलटा दिया गया। मकान वही लेकिन मकीन बदल चुके। आज जिस मकान के लिए हम जद्दोजहद करते हैं, जो कोशिश करते हैं, असल हमारा मकान वही कब्र है जहाँ पे हमें जिंदगी को गुजारना। मेरे अजीज माँ बहने, ये आखिरत का सफर, ये बरजख का सफर, और दिल को मुर्दा बनाने वाली चीज, मुर्दे तो दफनाए तुमने लेकिन तुमने इबरत नहीं ली। मेरे अजीज माँ बहने, जब जनाबे सिकंदर जुल्करनैन, जब इनकी 32 मुल्कों पर हुकूमत थी, और जनाबे सिकंदर जुल्करनैन खुद ये बयान करते हैं, आयतुल्ला दस्तगैब शिराजी ने अपनी किताब में जनाबे जुल्करनैन के इस सफर को बयान किया है कि जब ये एक के बाद एक मुल्क का सफर करते थे, एक ऐसा शहर था जहां पे जनाबे जुल्करनैन पहुंचे तो जनाबे जुल्करनैन ने देखा कि पुर अमन शहर था, अमन वाला शहर था। असल में दुनिया में अमन इस वक्त हमें कहीं पे नजर नहीं आता, इसलिए कि ये दुनिया जिस जुल्मों जोर से भर चुकी है, कमा मुल जुल्मन वजौरा, जिस जुल्मो जोर से भर चुकी है उस जुल्मो जोर को इसी तरह से मौला इमाम जमाना आने के बाद अदलो इंसाफ से पूरी दुनिया को पुर कर देगी।
आज आपको कहीं पे अमन नजर नहीं आता, लेकिन असल में जनाबे सिकंदर जुल्करनैन ये कहते हैं कि जब उस शहर में पहुंचा तो मैंने देखा एक पुर अमन शहर था, एक अमन का शहर था, जिन घर वालों ने अपने घर के दरवाजे को, घर की जो घर था उसका कोई दरवाजा नहीं था, यानी जब बाहर जाते थे तो इन्हें लॉक लगाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, कभी इनके घरों में चोरियां नहीं होती थी। हत्ता के आयतुल्ला दस्तदेव शिराजी कहते ऐसा पुर अमन शहर था कि जिस शहर में कोई काजी नहीं था, जिस शहर में कोई एक दूसरे के साथ लड़ता नहीं था, जहां पे झगड़े नहीं होते थे तो उसके सॉल्यूशन के लिए किसी के पास जाना नहीं पड़ता था। क्या वजह कि ये वो शहर है जिसमें न काजी की जरूरत है, जहां पे न कोई एक दूसरे से लड़ाई झगड़े करे, न कोई किसी के घर में चोरी करे, किसी को अपने घर में दरवाजे लगाने की जरूरत नहीं है। जनाबे सिकंदर जुल्करनैन ने पूछा कि ऐ शहर वालों बताओ क्या वजह है तुम्हारे शहर में न कोई काजी है, न तुम लोग एक दूसरे के साथ झगड़ा करते हो, न कभी तुम्हारे शहर में आया मैंने देखा किसी के घर में दरवाजे नहीं है, इतना पुर अमन शहर होने की वजह क्या है? तो जिससे सवाल पूछा था उसने आयतुल्ला दस्तगैब शिराजी कहते हैं उसने जनाबे सिकंदर जुल्करनैन से कहा कि आप आइए और देखिए हमारे शहर को। हमारे घरों में जब भी किसी की मैयत हो जाती है, हमारे घर में जब कोई मर जाता है, तो आप देखिए हमारे शहर में कोई कब्रिस्तान नहीं है, अलग से कब्रिस्तान नहीं बनाया गया। जो भी मर जाता है उसे हम अपने घर के कंपाउंड में दफन कर देते, अपने घर के कंपाउंड में जब दफन करते, घर के आंगन में जब दफन करते थे, अब होता क्या है रोजाना निकलते वक्त और घर पे आते वक्त हमारी नजर उस कब्र के ऊपर पड़ती है, तो हमें याद आता है कि हमारा ये रिश्तेदार जैसे ये चला गया कल हम भी चले जाएंगे दुनिया छोड़ के। लिहाजा ये चोरी क्यों करे, गलत काम क्यों करे, किसी के साथ धोखाबाजी क्यों करे, किसी के साथ चीटिंग क्यों करे, किसी को गलत और नारवा कलेमा क्यों कहे, जबकि हम जानते हैं जो चले जाते उनकी कब्रें रोजाना 24 घंटे हमारे सामने रहती है। और इन्होंने बाकायदा जनाबे सिकंदर जुल्करनैन को बताया कि देखो कब्रें हमारे घर के कंपाउंड में बनी है, हर एक के घर के आंगन में तीन तीन चार चार कब्रें, यानी कि जब भी हम घर से निकलते हैं इन कब्रों को देख के हम इबरत लेते हैं। देखिए इबरतें तो बहुत ज्यादा है लेकिन लेने वाले बहुत कम है। मेरी अजीज माँ बहने यही इबरत है, अगर इंसान इबरत न ले, मुर्दों को दफन तो करे अपने हाथों से, अगर हाथों से हम औरतें दफन नहीं कर सकती, लेकिन क्या हमने दुनिया से जाते हुए लोगों को नहीं देखा जो दुनिया में लंबी जिंदगी गुजार के गए, इन्होंने दुनिया के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन जब ये चले गए तो फरिश्तों ने उनसे पूछा कि बताओ यहां के लिए तुम क्या लेके आए हो, इतना बड़ा घर जो तुम दुनिया में छोड़ के आए हो अपनी औलाद के लिए, तो कब्र के लिए क्या लेके आए हो, बताओ इस जिंदगी के लिए तुम क्या लेके आए हो। और यकीनन मेरी अजीज माँ बहने ये वो बरजख का सफर है, ये वो आखिरत का सफर है कि परवरदिगार आलम सूरह मोमिनून की आयत नंबर 115 में इसी बात की तरफ मुझे और आपको तवज्जो दिला रहा है। खुदावंद आलम यही कहता है अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या तुमने ये गुमान कर लिया कि तुम्हें इस दुनिया में बेकार भेजा गया है, क्या तुमने ये सोच रखा है कि तुम्हें पलटाया नहीं जाएगा, और जब पलटाया जाएगा तो क्या होगा। जनाबे सलमान मोहम्मदी, जब जनाबे सलमान मोहम्मदी की मुलाकात हुई थी अल्लाह के रसूल ने निशानी बताई थी ना, हम सब चाहते हैं कि कब मौत आएगी हमें पता चल जाए, लेकिन अफसोस मौत से किसी को आगाह नहीं किया गया। कितने साल जिंदा रहेंगे, 50 साल, 60 साल, 70 साल, लौहे महफूज में उम्र लिखी जा चुकी, लेकिन किसी को बताया नहीं गया। जनाबे सलमान मोहम्मदी ने पूछा था या रसूल अल्लाह बताइए मुझे मौत कब आएगी, रसूल अल्लाह ने कहा सलमान ये इलाही राजों में से एक राज है, वक्त नहीं बता सकता मैं तुम्हें कितने साल के बाद तुम्हें मौत आएगी, लेकिन सलमान चाहो तो कोई निशानी बताऊं। कौन सी निशानी, तुम्हारे मरने से पहले एक मुर्दा तुम्हारे सलाम का जवाब देगा। और जनाबे सलमान जब मदायन के गवर्नर बना के भेजे गए, कहते एक बार नहीं कई मर्तबा बीमार हुए, जब भी बीमार होते थे पहले इन्हें अपनी मौत नजर आती थी और अपने दोस्तों से कहते थे कि मुझे कब्रिस्तान लेके जाओ, जब कब्रिस्तान जाते थे तो
चूंकि रसूल अल्लाह ने बताया था सलमान कब्र का मुर्दा तुम्हारे सलाम का जवाब देगा। सलमान सलाम करते थे, कब्रों से कोई जवाब नहीं आता था, तो समझ जाते थे कि ये बीमारी मेरी मौत का पैगाम नहीं है। और असबग इब्ने नबाता से कहा कि असबग मुझे कब्रस्तान लेके जाओ, चार पाई से उठ नहीं सकते। और असबग इब्ने नबाता जब लेके गए जनाबे सलमान को कब्रस्तान, और कब्र के मुर्दे ने जब जनाबे सलमान के सलाम का जवाब दिया था, तो मुर्दे के साथ बड़ी लंबी गुफ्तगू है। मुझे पूरी गुफ्तगू पर बहस नहीं करनी है, लेकिन एक सवाल ये भी पूछा था जनाबे सलमान ने, सिर्फ एक सवाल यही पूछा था कि ए मुर्दे बता, मरने के बाद तूने क्या महसूस किया, कैसा तुझे लगा, क्या तूने महसूस किया? मरने वाले ने कहा सलमान ये जो बरज़ख की जिंदगी है ना, फरिश्ते ने मेरे एक एक अमल को लिखा है, दुनिया में जो भी मैं करके आया एक एक अमल को, हत्ता कि अगर मैंने अपने हाथ को उठाया तो उसको भी मेरे नाम अमल में लिख दिया गया है, उसको भी लिखा गया, यानी खुदा की नजरों से कोई भी अमल पोशीदा नहीं है। ए सलमान मेरे एक एक अमल को लिख दिया गया, चाहे वो नेक अमल हो चाहे वो बुरा अमल हो। और मेरी अजीज माँ बहने शहजादी फातिमा जहरा, आप देखिए इस सफर के लिए हमें और आपको बीबी ने कैसे तैयार किया, वही शहजादी है कौन कि जिससे गुना तो नहीं, गुना का ख्याल भी नहीं, चूंकि मासूम है। और कल मैंने 11वें इमाम की जो हदीस बयान की थी, 11वें इमाम यही कहते कि नहनु हुज्जतुल्लाह अला खल्के, हम कायनात पर अल्लाह की हुज्जत है, लेकिन जद्दतुना फातिमा हुज्जतुना अलैना, हमारी जद्दा जो है वो हमारे ऊपर हुज्जत है। ये वो शहजादी कौन है जिसकी जिंदगी में गुना तो नहीं है, गुना का ख्याल भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद बीबी ने हमें और आपको बताया कि कैसे इस सफर की तैयारी करनी चाहिए, अपनी आखिरत की तैयारी कैसे करनी चाहिए। शहजादी कौनैन ने कहा था कि ए अली जब मुझे दफन करना, मुझे कफन पहना चुको, तो वो शीशी के जिसमें मैंने आंसुओं को जमा करके रखा है, ए अली उस शीशी को मेरी कब्र में मेरे साथ मेरे कफन के साथ रख देना। अभी आंसू कैसे थे, खुद जनाबे फिजा कहती है कि जब बीबी रात को बैतुस सलात में जाती थी तो इतना गिरिया करती थी अल्लाह के अजाब के खौफ में कि मुसल्ला आंसुओं से तर हो जाया करता था, जैसे तेज बारिश में कपड़े को लेकर निचोड़ा जाए, इतने अश्कों की रवानी। अगर शहजादी होके इतना गिरिया करे तो हमें और आपको अपने गुनाहों को याद करके कितना रोना चाहिए अजीज हो। और ये वो शहजादी है जिसके फजाइल के बारे में खुद छठे इमाम ये कहते हैं, छठे इमाम बाकायदा फख्र करते बीबी की जात के ऊपर, छठे इमाम कहते कि हमारे पास मुसहफ फातिमा है, इल्म का मरकज है शहजादी ये कौन है। छठे इमाम कहते कि तुम क्या जानो मुसहफ फातिमा क्या है, इमाम कहते ये वो मुसहफ है कि जो तुम्हारे कुरान के तीन गुना बड़ा है, एक कुरान के बराबर नहीं तीन कुरान के बराबर है, लेकिन वल्लाह इमाम खुदा की कसम खाते, इमाम कहते वल्लाह वसाइल शिया की रिवायत है, इमाम कहते खुदा की कसम तुम्हारे कुरान का एक लफ्ज भी इस मुसहफ फातिमा में नहीं है, इसलिए कि मेरी जद्दा जब बादे वफाते रसूल जिब्राइल आते थे मेरी शहजादी का दिल बहलाने के लिए, छठे इमाम कहते मेरी जद्दा का दिल बहलाने के लिए कयामत तक होने वाले वाकयात को बीबी के सामने बयान करते थे। और अमीरुल मोमिनीन जब जिब्राइल चले जाते थे तो रिसालत माँ की बेटी जो है जनाबे फातिमा जहरा अमीरुल मोमिनीन से बयान करती थी और मौला उसे लिखते थे। ये पूरी किताब बन गई जिसका नाम मुसहफ फातिमा। और इमाम बाकायदा फख्र करते हमारे पास मुसहफ फातिमा है, ये वो किताब है जो अमीरुल मोमिनीन ने इमला किया था, डिक्टेशन बीबी बोलती थी और अमीरुल मोमिनीन लिखते जाते थे, इसीलिए कहते ना अमाली शेख सदूक, क्यों कहते अमाली, इमला था डिक्टेशन, शेख सदूक बोलते थे और मजवा जो इसको लिखता था। एक इमला है रिसालत माँ का जो अमीरुल मोमिनीन ने लिखा, इस पर भी फख्र किया हमारे छठे इमाम ने। हमारे पास किताबे जफर है, हमारे पास मुसहफ फातिमा है, ये हमारी जद्दा की किताब। अब देखिए फजाइल की उस बुलंदी पर हमारी शहजादी नजर आती है, और यही शहजादी जिसका सिर्फ नाम हाजतें पूरी होने के लिए काफी है, जिसका सिर्फ नाम इतनी तासीर रखे, तो आप सोचिए इसकी जात कितनी बाबरकत होगी।
उसका जिक्र कितना बाबरकत होगा। और यही वो शहजादी है जिसके लिए किताब मस्जिद जमकरान का मुअल्लिफ ये बयान करता है कि मस्जिद जमकरान में एक ऐसा ताजिर आया था जो बहुत मकरूज हो चुका था। ये 3 महीने मस्जिद जमकरान में रुका रहा, लेकिन मस्जिद का खादिम कहता है कि इसका काम नहीं हो पाया। फिर ये करबला गया, करबला से वापस पलट के आया और फिर मस्जिद जमकरान में रुका रहा। माह रमजानुल मुबारक की 6वीं रात थी जब इसने मस्जिद के खादिम से कहा कि अब मेरा काम हो गया है, मैं अपने वतन तहरान वापस पलट के जा रहा हूँ। और मस्जिद के खादिम ने उससे इल्तिमास की थी कि भाई मेरा बड़ा दिल चाहता है 1 रात तू मेरा मेहमान बन जा। और इस ताजिर ने इस बात को कबूल कर लिया। जब गया ताजिर मस्जिद के खादिम के घर तो मस्जिद का खादिम पूछता है कि बता तू बड़ा परेशान है, तेरा काम कैसे हुआ? ये कहता है कि तेहरान में एक ऐसी वबा फैली, एक ऐसी बीमारी फैली, मैं एक ताजिर था, जिन जिन लोगों को मैंने कर्ज दिया था उनका इंतकाल हो गया, अब जिंदगी गुजारना दुश्वार हो गई। और मैंने कहा, मैंने सोचा, मैंने तय किया इमाम जमाना से तवस्सुल करूं, इमाम जमाना से इस्तगासा करूं, लिहाजा मैं मस्जिद जमकरान आया। जैसे तुमने देखा 3 महीने मस्जिद जमकरान रुका रहा, मेरा काम नहीं हो सका, मैं गया करबला मौला हुसैन की जियारत के लिए, पैदल चल के वापस आया, फिर भी मेरा काम नहीं हुआ। पिछली रात जब मैं बेताब और बेचैन हो गया, घर से दूरी, बच्चों से दूरी, बीवी दूर, घर वाले दूर, वो तकलीफ में, परदेश में मैं तकलीफ में, मैंने परवरदिगार आलम से बीबी जहरा का तवस्सुल किया, परवरदिगार आलम को बीबी जहरा का वास्ता दिया, शहजादी से तवस्सुल किया। मैंने कहा बीबी फातिमा जहरा मैं बहुत तकलीफ में हूँ, बीबी घर से दूर, बच्चों से दूर, शहजादी एक मुद्दत गुजर गई है, अब मैं थक गया हूँ। और रोते रोते जब मैंने दुआ मांगी, मैंने देखा रात का वक्त था, एक नूर मस्जिद के दरवाजे की तरफ आ रहा है, एक पहाड़ी की तरफ से एक नूर आ रहा है। और मैं समझ गया ये नूर कोई और नहीं है, दरवाजा बंद था लेकिन नूर जो है वो मस्जिद में दाखिल हो गया। और जैसे ही नूर मस्जिद में दाखिल हुआ, इन्होंने पूछा, आने वाले नूर ने पूछा, बड़ा परेशान हाल है। कहा मौला क्या बताऊं, मुसलसल आपसे तवस्सुल करता हूँ, मुसलसल आपसे इस्तगासा करता हूँ, लेकिन मौला एक मुद्दत गुजर गई, अभी मेरी हाजत पूरी नहीं हुई। और इमाम ने कहा अभी भी शायद तेरी हाजत पूरी न होती, लेकिन चूंकि आज की रात तूने मेरी दादी का वास्ता दिया, देखिए बीबी का वास्ता कितना मुजर्रब है, क्योंकि आज की रात तूने मेरी जद्दा का वास्ता दिया, मेरी जद्दा ने रसूल अल्लाह से दुआ मांगी, बाबा से कहा बाबा इसने मेरा वास्ता दिया है, लिहाजा रिसालत माब ने कहा बेटा मेहदी आज की रात उस ताजिर का काम हो जाना चाहिए, क्योंकि मेरी बेटी को उसने वसीला बनाया है। और जिसके लिए छठे इमाम इसीलिए तो कहते हैं ना, फमन अरफा फातिमत हक्का मारिफतहा, अगर कोई मारिफत हासिल कर ले बीवी फातिमा जहरा की, उनके हक को पहचानते हुए, फमन अदरक लैलतुल कद्र, गोया उसने शबे कद्र को दर्क कर लिया, पा लिया उसने शबे कद्र को। लेकिन इमाम कहते हैं कि तुम नहीं दर्क कर सकते, फइन्नमा सुम्मियत फातिमतो, इसीलिए तो मेरी जद्दा का नाम फातिमा रखा गया है, ले अन्नक खलक फुतुहुन मारिफतहा, क्योंकि खलकत को बीबी की मारिफत से जुदा कर दिया गया है, बीबी की मारिफत मुकम्मल कोई हासिल नहीं कर सकता है, हम तो एक नाचीज और अदना कमीज़े हैं शहजादी कौनैन की, कि जिस बीबी का वास्ता अगर दे दिया जाए तो परवरदिगारे आलम इस वसीले को कभी रद्द नहीं करता। और मस्जिद में वो खादिम से वो ताजिर कहता है कि आज की रात मुझे इमाम ने आके बताया कि मेरी जद्दा ने सिफारिश की है तेरी, लिहाजा आज की रात तेरा काम हो गया है, अब तू पलट जा अपने वतन।
तेरे माली हालात बेहतर हो जाएंगे, तेरी बीवी बच्चे तुझे याद कर रहे हैं। हम और आप देखे जिस बीवी का तवस्सुल करते हैं, जिस बीवी का नाम वसीले के तौर पे अपनी जबान पे जारी करते हैं, ये नाम सिर्फ हम नहीं लेते हैं, ये नाम अइम्मा का विर्दे जबा रहता है। ये अइम्मे मासूमीन इस नाम को इसमें आजम के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। कहते एक मरीज था जिसके पैर में शदीद दर्द था और बीमारी के कोई बीमारी अच्छी होने के शफा याबी होने के कोई आसार नहीं थे। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था ये बीमारी कभी अच्छी नहीं होगी, और ये थक के इमाम जमाना से तवस्सुल करने के लिए चल सामर्रा पहुंचा और गिड़गिड़ाते रोते रोते इमाम जमाना को मदद के लिए बुलाया कि ए मौला इमाम जमाना, अगर आपने मेरी मदद नहीं की तो ए वक्त के इमाम मैं किसके दरवाजे पर जाऊं। और यही तो हम दुआए नुदबा में कहते हैं ना, मौला आप पनाह गाह है हमारी, हमारी नजरें तलाश करती रहती है पनाह गाह को। लेकिन जुमे का दिन आता है जब आपके जहूर की कोई खबर नहीं आती तो हम नुदबा की किताब लेके बैठ जाते हैं। ऐ नारे खल्क वला तुरा वला आसमानक हसीसा वला नजवा, मौला ये आंखें सबको देखती आपको नहीं देख सकती है, मौला ये कान सबको सुन सकते हैं आपको नहीं सुन सकते, मौला वो दिन कब आएगा। और रोते हुए वक्त के इमाम को याद करते हैं, और नुदबा के मानी रोना अपने वक्त के इमाम को याद करना, और जब कोई इमाम को याद करता है कितनी जल्दी इमाम मदद करते हैं। आगा बहजत कहते हैं जब तुम हरकत देते हो अपने होठों को इमाम तुम्हारी मदद के लिए आते हैं। एक बार हरकत दे के देखो, एक बार बुला के देखो। और वहां पे इस मरीज ने इमाम जमाना से इस्तगासा किया, मौला मैं किसके पास जाऊं, आप मेरी पनागाह है, मेरी मदद कीजिए, मैं बीमारी से थक चुका हूं। और इसने रोते रोते जब बेहोश हो गया इसने देखा एक नूर है, इमाम आए हैं इसके करीब, और इमाम इससे पूछते बता कहां दर्द है तुझे। इसने अपने पैरों पर हाथ रखा कहा मौला यहाँ पे मुझे बहुत दर्द है। ये मरीज कहता मैंने देखा इमाम अपने दस्ते मुबारक को मेरे मर्ज पे मेरी बीमारी पर फेरते जाते हैं, लेकिन मैंने देखा इमाम के लब हरकत कर रहे थे और मैंने कान लगा के सुना इमाम क्या बोल रहे हैं। हाथ तो इमाम का था लेकिन नाम इसने आजम के तौर पे अपनी दादी का था। इमाम के लब हिल रहे थे या जहरा या जहरा या जहरा। इमाम अपनी दादी को वसीला बनाते हैं और इमाम की जबान से बीबी जहरा का नाम था। कहता है जैसे हाथ फिरता जाता था मेरे जख्म पे शफा के आसार नमूदार होते जाते थे। एक वक्त आया कि मैं मुकम्मल शफा याब हो गया। आइए जीजू आज वक्त के इमाम से कहे मौला जैसे बीमार के जिस्म पे हाथ फेरा बीबी का नाम लेके, एक नजर करम इन बीबी के जिक्र पे आने वालों के ऊपर, एक नजर इन इस कनीज के ऊपर इन लाकिरा के ऊपर। मौला हमारे जिस्म बीमार नहीं है, हमारी रूह बीमार हो गई है। इस बीमार रूहों ने हमें हमारे वक्त के इमाम से दूर कर दिया है। ए वक्त के इमाम आपकी जद्दा का वास्ता, उस बीवी का वास्ता जिसकी जिंदगी में मसाइब का सैलाब था, जिसकी जिंदगी के हर पहलू में मसाइब थे, और ये वो बीवी है जिसने जिंदगी के हर मोड़ पे ऐसा सब्र किया कि राजी और मर्जिया की मंजिल पे पायल हो गई। बस खुदाया हमारी भी आखिरत कामयाब हो जाए, हमारी रूह ऐसी पाक हो जाए, हम इमाम की खिदमत के काबिल हो जाए। मेरी अजीज मारों ने यही रसूल की बेटी है। मैं अक्सर एक जुमला कहती हूँ, चाहे कोई मसाइब न पढ़ू एक जुमला, जब से मैंने
اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما
معبود تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا معبود تجھے اس ماں کا واسطہ اس دنیا سے گئی تو بچوں کو علی کے حوالے کر کے گئی اگر اولاد پر تکلیف ہو ماں کو قبر میں بھی چین نہیں ملتا ہے امت میں مرنے کے بعد بھی رسول کی بیٹی کو چین سے مرنے دیا عزیز ہو سن 50 ہجری ایک بیٹے کے جگر کے ٹکڑے تشت میں دیکھنے کے لیے زہرا پلٹ کے آئی ہائے میرا حسین ایسا قاتل زہر تھا جگر کے ٹکڑے تشت میں نظر آئے سن 61 ہجری کربلا کا میدان بیٹے نے جب مدینہ چھوڑا تو ماں نے بقی کو چھوڑا ساتھ ساتھ چلی ہے رسول کی بیٹی بی بی بقی چھوڑ کے آئی ایک بیٹا کے جس کا لاشا نہ زین پر تھا نہ زمین پر تیر کی نوک پر لاشا معلق ہو چکا تھا اور کوئی پوچھے اس ماں کے دل سے جب میرا چوتھا امام لاشوں کو دفنانے کے لیے آیا ہے کربلا کے میدان میں بس آخری جملے بی بی زہرا کی وہ مصیبت ہے وہ عظیم مصیبت ہے بی بی کی عزیزو میرے چوتھے امام نے پوچھا بنو اسد والو کیا کوئی معجزہ تم نے کربلا کے میدان میں دیکھا کیا کوئی آواز سنی کہاں مولا آدھی رات ہوتی تھی تو ایک ضعیفہ کے رونے کی آواز آتی تھی ہائے حسین ہائے حسین کہہ کے کبھی روتی تھی ہائے حسین کی آواز کیسے بیوی کے دل کو قرار آئے میرا حسین لاشا گھوڑے کی جادو سے پامال ہو گیا ٹکڑوں کو چن چن کے لاشا بنا حسین تیری تجھے واسطہ اس بی بی کا شہزادی کی مصیبتوں کا تجھے واسطہ پروردگار ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں سہل آسانی فرما جب امام کا ظہور ہو امام کی خدمت اور نصرت میں نصیب فرما تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا معبود حاضرین مجلس خصوصاً بانی مجلس ان کی ہر ایک دلی چاہش تمناؤں کو پورا فرما تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا معبود قبر کی پہلی رات بی بی زہرا کی زیارت عالم برزخ میں شہزادی سے بار بار ملاقات محشر کے میدان میں بی بی کی شفاعت اور جنت میں بی بی کا پڑوسی بننا ہم سب کو نصیب فرما تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا معبود تمام مرحومین کی مغفرت فرما انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم